Hello and welcome to a new video. We are talking about left-sided players, left mid, left wingers, left forward. The series continues. We have covered the defense line as well as the goalkeeper, the midfielder as well. और अब left side attacker हो गए, उन पे बात करते हैं. To start off with, we'll start off with the king, Neymar Jr. Neymar Jr., one of the best players in this game. Always in FIFA, he is extra special and extra saucy. And with these traits, not the injury prone in the flair part, we start off. Speed dribbler hai, playmaker hai, outside the foot hai, technical dribbler hai. But jo Neymar ko khas banata hai, wo unka unique body type hai, unique animation aur 5-star ka combination. 5'9", a meta height in this FIFA with a unique body type. और ये स्टैट्स देखिए आप. हालांकि 90 शूटिंग थोड़ी इनजस्टिस करती है इनके टॉट्स कार्ड को, पर नेमार जूनियर इज सिल्की स्मूद इन द गेम एंड वेरी वेरी फन कार्ड टू प्ले विद. सो डेफिनेटली अगर आप लेफ्ट साइड में कोई अटैकर ढूंढ रहे हैं, नेमार जूनियर इज एन एक्सलेंट ऑप्शन. Second is Vinicius Jr. and I'm very, very lucky to get this guy in red. And I must say he is simply amazing. Mr. Champions League, Benzema ke co-partner in crime. Kareem ke dream puri karne mein Vinicius Jr. ka bhi bahut bada haath hai. Jaise Rodrigo ka hai, jaise Modric ka hai, jaise puri Real Madrid team ka hai. But Vinny, who scored the Champions League winner goal, although it was a tap-in, but you have to be there at the right place at the right time. So Vinicius Jr. Let's talk about FIFA. He's got speed dribbler, outside the foot, technical flair और attributes इनके इतने rapid हैं ये pitch पे. I think सबसे ज़्यादा तेज on the ball, off the ball कोई player लगता है तो Vinny Jr. लगते हैं. And as you can see, the composure is also now 95 and the stamina with the pace, with the agility, with the shooting, he is top notch. I'm playing him at cam. You can play him wide, you can play him centrally, you can play him anywhere. All these players you can play him anywhere in on the pitch. Centrally khilaye, wide khilaye, but these are just the left sided option which you set up in your team initially for the chemistry purpose. So Vinicius Jr. is an excellent option and definitely you can get him. Rafael Leao, who was earlier for 3 million, has come down in price because he's the ultimate tots. But bhaiya, Leao ka 97 rated, highest rated in that particular wing area, and Syria ke highest rated player yahi hai. And stats भी वैसे ही boosted हैं. आप देखेंगे height इनकी है 6'2", similar to Ronaldo है. And Ronaldo की जैसा ही इनका structure ज़रूर है. इनका body type average है, पर जो इनका बालों का जो dreadlock है, जो Jelson Martins का feeling देता है. And definitely with the composure of 99 and these boosted stats, when it comes to team of the season, are just incredible. Very fun card to play with. And Milan being the champion and of Syria, so definitely Leo deserved it. And Leo is going in the right direction. And in FIFA, if you have this card, if you're looking for someone similar to Ronaldo, he's got all the attributes, although Ronaldo is a different beast altogether. But Rafael Leao is a very, very fun card, but has the same structure as 6'2", high low work rate, 5-star, 4-star as CR7, but he is a little rapid as well as he's better on the ball. Now Insigne, the new SBC which has come out, he is amazing. Very difficult for defenders to lock on. Defenders lock on नहीं कर पाते इन पे, क्योंकि इतने छोटे से हैं. Pocket dynamite हैं, नन्ने फरिश्ते जो आप Lionel Messi के लिए associate करते हैं, Insigne के लिए भी आप वही associate करेंगे. Finish shot है, long shot taker है, outside the foot है, technical dribbler है. And with these stats, he is going to be a nuisance all game long. And with stamina of 95 and with the hawk chemistry style, I think he should be simply unstoppable at times. In bad gameplay, he is the bad gameplay nullifier. मतलब अगर आपका 50 के करीब पिंग आता है, सिंगल डिजिट में नहीं आता, गेमप्ले हैवी लगता है, तो Insigne से थोड़ा गेमप्ले लाइट लगेगा. ऐसा लगेगा कि प्लेयर हिल रहे हैं, क्योंकि कुछ प्लेयर्स हिलते नहीं. ऐसा लगता है कि भैया इतने मूवमेंट ट्रक की तरह हो गया. Insigne का कभी ऐसा लगेगा नहीं आपको. एंड Insigne विद 5-star स्किल्स अपग्रेड एंड 4-star वीक फुट और
ऑलरेडी देयर एंड विद हाइट ऑफ 5'4", ऑल्दो इनको छुएंगे तो गिर जाएंगे, पर अगर आप कैम खिलाएं, वाइड खिलाएं इन्हें तो काफ़ी बढ़िया है। स्ट्राइकर में थोड़े जर से ज़्यादा छोटे हैं, बट डेफिनेटली एट दिस टाइम ऑफ फीफा यू वांट टू हैव फन इन दिस गेम एंड विद 5-star skills यू हैव फन इन दिस गेम एंड विद इंसिनिये ही विल स्कोर गोल्स एंड बैंगिंग गोल्स एज यू कैन सी द लॉन्ग शॉट्स आर 98 एंड विद हॉक यू जस्ट मैक्स आउट द शूटिंग एज वेल एज incredible pace and although the strength, although it increases by 10, but Insigne is someone you don't associate with strength. So Insigne is solid card, solid SBC for around 200k, definitely worth it if you are into Syria team. And when talking about Syria all-round players, there is no one like Perisic at the left side. He is also 4-star 5-star, this time around it's a 5-star weak foot, and Perisic always in FIFA is OP. You play him at cam, he's amazing. You play him wide, he's amazing. You play him as striker, he's amazing. Anywhere you play him, Perisic will do the job. In fact, you can use him on anchor, and you can play him in a 2 CDM role or a CM role as an attacking player. That's the versatility of this player. Also as a wing back or in the 3-5-2, which is the meta right now. Anywhere, Perisic is simply amazing. Although flair trait hai, par bhaiya Perisic ka alag trait hai. Medium work rate, although kafi logo ko turn off karta hai ki bhaiya high medium hona chahiye, high hona chahiye, par jaise Nkunku hain waise hi Perisic hain. Similar type ke, matlab main nahi bolunga, lekin jo work rate hai usse mat dariye. Jo attacking position hai 97 ki, wo dekhiye, attacking prowess bahut badhiya hai aur defensive ke bhi अवेयरनेस और इंटरसेप्शन वगैरह ठीक ठाक है. सो एज अटैकिंग ऑप्शन ही इज गोइंग टू बी अ न्यूसेंस ऑल गेम लॉन्ग. अब बात करते हैं जिनकी बात चल रही है बायर्न म्यूनिख की जाने की, क्योंकि नूनेज ऑलरेडी साइन कर लिया है. शायद नाम ऊपर नीचे कर सकता हूँ, आई माइट हैव बुचर्ड द नेम, हु हैव साइंड फॉर लिवरपूल, बट सादियो माने who was simply amazing throughout the year is planning to move to Bayern Munich. So that is a transfer news jiska here we go abhi tak aaya nahi Fabio Romano se, lekin speed dribbler flair with 5-star skill move upgrade. Sadio Mane was anyway OP in FIFA throughout the year, from his base gold card to every card which has come in this particular FIFA cycle. To bhaiya Sadio Mane ka ye card 5-star skill move ke saath dhamakedar player hai, aur Premier League mein left side mein इनसे बेहतर कोई नहीं. सेंट्रली खिलाएं, कहीं पे भी खिलाएं, सादियो माने का जो एग्रेशन है 90, वो दिखता है गेम में. स्ट्रेंथ भी 84 है, स्टैमिना 98 है, हेडिंग भी जबरदस्त करते हैं, जैसे आप देख सकते हैं 99 जंपिंग है, हेडिंग 99 है, एजिलिटी वगैरह एक नंबर, पेस बिल्कुल मैक्स्ड आउट है, और फिर और क्या चाहिए, बस कमाल का प्लेयर, और फीफा में कमाल की मस्ती देता है. बहुत बढ़िया है सादियो माने. इफ यू लुकिंग फॉर अ प्रीमियर लीग लेफ्ट साइडेड प्लेयर हु कैन प्ले एनीवेयर इन द फ्रंट थ्री. उसके बाद एक और जिनका कार्ड काफ़ी अंडर वैल्यूड किया गया है हाई वर्क रेट के साथ, इनको पीएफए प्लेयर भी नहीं मिला, थोड़ा अनलकी थे, पर डेफिनेटली गेटिंग द गोल्डन बूट एंड मेकिंग श्योर स्पर्स फिनिश इन टॉप 4, ह्यूंगमिन सॉन वाज एक्सलेंट इन दैट पर्टिकुलर पोजीशन फॉर स्पर्स एंड इन गेम. सॉन ऑल्सो नोन एज सोनाल्डो एंड काफ़ी बढ़िया है, इस गेम में भी काफ़ी बढ़िया है, फिनिशिंग इनकी कमाल की है, एंड डेफिनेटली ये आप यूज करना चाहेंगे सेंट्रली, क्योंकि सॉन हमेशा आप सेंट्रली यूज करना चाहेंगे. हाई वर्क रेट है एंड ऑल्दो लेफ्ट मिड वगैरह सब खेल लेगा, पर इनके साथ कट इन करने में कभी कभी प्रॉब्लम हो जाते हैं, थोड़ा स्टिफ लगते हैं, पर अगर आप सेंट्रली खिला रहे हैं, कैम खिला रहे हैं, स्ट्राइकर खिला रहे हैं, इनकी फिनिशिंग मतलब आप कमाल की है. कैम खिलाएंगे ना तो इनका एक्चुअल टैलेंट बिल्कुल आएगा पिच पे, एंड डेफिनेटली सेंट्रली जितना भी खिलाएं, 2 striker फॉर्मेशन में स्ट्राइकर खिलाएं. रोनाल्डो के साथ मैंने इनको खिलाया है, और विद फिनिश शॉट, लॉन्ग शॉट टेकर, डेफिनेटली बहुत बढ़िया है, एंड सॉन विल ऑलवेज ऐड दोज गोल्स एट क्लच टाइम्स, एंड जो क्लच टाइम पे जो गोल मारते हैं ना, वो ही असली विनर कहलाते हैं. तो ह्यूंगमिन सॉन अमेजिंग. लुम्बर्ग आर्सेनल के योद्धा फ्रेडी लुम्बर्ग ओनली फुट कैप्टन्स कार्ड इन दिस पर्टिकुलर लिस्ट, एंड लुम्बर्ग इज देयर फॉर अ रीजन. ही इज 4-star 5-star एंड हाई मीडियम वाले हैं, एंड डेफिनेटली एक ऐसे ऑप्शन जो पहले 4-star 4-star थे, पर इनका अपग्रेड कार्ड को वीक फुट अपग्रेड मिला है,
इनके पास ट्रेट है आउटसाइड द फुट पर, स्टैट्स इतने कमाल के हैं. ऑल्सो द रीजन आई पुट हिम इज बिकॉज यू कैन एसोसिएट एनी प्रीमियर लीग प्लेयर विद अ मैक्स केमिस्ट्री विद दिस गाय, बिकॉज सबको ग्रीन लिंक देते हैं. दैट इज द रीजन व्हाई हीरो कार्ड्स वाज सो मच इन डिमांड अर्लियर ऑन. स्पेशली यू कैन नेवर फॉरगेट जो इस लिस्ट में जो है नहीं, अगर गेम अकॉर्डिंगली चलता है उनका स्पेशल कार्ड आता तो शायद टॉप थ्री में आते, जिनका नाम है डेविड जिनोला. एंड आपने जब भी स्ट्रीम देखी है इनिशियली तो जिनोला जब मारे आग का गोला सुना ही होगा. तो अनफॉर्चुनेटली वो नहीं है इस लिस्ट में, हीरो प्रोफाइल में ये एकमात्र प्लेयर हैं बिकॉज गेम इस लेवल पे पहुंच चुका है. तो फ्रेडी लुम्बर्ग इज अ डिसेंट सॉलिड ऑप्शन. आर्सनल के ही एक पास्ट के स्टार बता दिए अब मार्टिनेली, जिनको ईए स्पोर्ट्स ने 92 से 93 एक्स्ट्रा तड़का दे दिया. ही वॉज नॉट सपोज टू गेट एन अपग्रेड बिकॉज अकॉर्डिंग टू द अपग्रेड रूल्स इनका आना नहीं था, लेकिन ईए ने बोला भैया दे दो, आर्सनल वाले हैं, ऑल इज वेल. तो आर्सनल वालों के बल्ले बल्ले हुए हैं और गेम में भी काफ़ी एक्सप्लोजिव हैं. फोर स्टार के साथ काफ़ी दिमाग ख़राब करते हैं एंड डेफिनेटली गेम में इनकी एजिलिटी और बैलेंस दिखता है. एंड विद 5 feet 10 inches ही इज़ प्रीटी डैम गुड इफ यू प्ले हिम वाइड, इवन सेंट्रली ऑल्सो, बिकॉज हुएवर इज 99 पेस, सब 99 पेस के लगते नहीं है पर मार्टिनेली रैपिड लगते हैं पिच पे. एंड डेफिनेटली विद गुड शूटिंग ही इज़ a very good option if you're still looking to make a Premier League team. If you cannot afford the big ones, to bhaiya inse bhi kaam chala sakte hain. Rashford, a little pricey, I feel not that good in this game. Jitne pichle saal hote the, aap inko cheap Ronaldo bolte the, par ab ye na cheap hai aur na hi Ronaldo jaise. Phir bhi ye card acha hai, rarely dikhta hai kisi ki team mein because itne sare option hai left side mein. But Rashford, as a United fan with these traits, as a striker, will still do a job because he's 5-star, 4-star. And once a card is 5-star, 4-star, especially the skill moves are there, then you are bound to get max out of his potential. Because skill move hoti hai, toh aapko spacing create hoti hai. Aur jab spacing create hoti hai, toh bhaiya goals ki machine hoti hai. And Rashford, definitely, agar aap inke body type aur is hisab se aap inke set ho jaye, तो एज अ सेंट्रल प्लेयर ही इज अमेजिंग, एज अ स्ट्राइकर, इवन एज अ विंगर ही विल डू द जॉब, बट डेफिनेटली अ लिटिल प्राइजी आई मस्ट से. फिर आता है चीप ओपी प्लेयर की बात करते हैं. प्रीमियर लीग में एक ऐसा प्लेयर जो 4-5-1 में मिशेल या माइकल जो भी उनका नाम है उनके साथ लिंक होते हैं, आराम से टीम में सेटअप होते हैं. एंड डेफिनेटली अ वेरी गुड ऑप्शन चीप ओपी ऑप्शन में विल्फ्रेड ज़ाहा, हु हैज बीन दिस टाइम अराउंड लेफ्ट फॉरवर्ड बन के आए हैं. एंड डेफिनेटली एज अ स्ट्राइकर हो जाए, कैम हो जाए, बहुत ज़बरदस्त है. मैंने खिलाया था इन्हें एंड डेफिनेटली ऑन द बॉल एक्सक्यूज मी definitely on the ball he's amazing and with those 5-star skill moves and 4-star weak foot तो वीक फुट भी अपग्रेड हुआ है, स्किल मूव भी ऑलरेडी थे, तो ये कार्ड अब काफ़ी बढ़िया प्रीमियर लीग में चीप ओपी ऑप्शन में. ट्रेड्स टेक्निकल ड्रिबलर फ्लेयर है, पर भैया विल्फ्रेड ज़ाहा के पास बालों का तड़का है और एक्स फैक्टर यही है कि भैया ज़बरदस्त हैं. क्रास्को जो हमेशा मोस्टली आपको LM या फिर CM 41212 में ज़्यादा पसंद आते हैं, समवन हु इज़ अ मल्टी फैसेट बिकॉज ऑफ हिज वर्क रेट ऑल्सो हाई, तो अगर आप 3-5-2 खिलाते हैं या फिर 5 विद द बैक खिलाते हैं, जो विंग बैक खिलाते हैं, तो उसमें काम आता है. 4-1-2-1-2 कोई ऐसा बंदा जो बार बार फॉर्मेशन चेंज करता है, बीच में 3-4 ऑप्शन रखता है, तो उसमें क्रास्को काफी फिट होते हैं. स्टैट्स जबरदस्त हैं, 6 feet 1 inch हैं, थोड़े क्लंकी जरूर लगते हैं, बैलेंस का इशू लगता है, पर क्रास्को काम कर जाते हैं. चीप ऑप्शन में 50,000 के अंदर क्रास्को इज अ डिसेंट ऑप्शन, क्योंकि हर एक जना बड़े बड़े प्लेयर्स नहीं ला सकता. तो मैंने सोचा कि ऑप्शंस दिखाने हैं कि कौन कौन अच्छे हैं. एक ऐसा कार्ड जो अंडर द रेडार काफ़ी गया है, मुख्तार करके जर्मनी के हैं एंड MLS में खेलते हैं. एंड डेफिनेटली अगर आपके पास फिलिप लाम है या कोई भी जर्मन आइकन है और या फिर कोई हीरो डेम्सी ऐसा, या फिर इनको बस सुपर सब ले आइए. मेरे हिसाब से सुपर सब में भी एक कमाल के ऑप्शन है. एजिलिटी, बैलेंस, 99 शूटिंग, गजब की ट्रेट, प्लेयर मेकर हैं, टेक्निकल ड्रिबलर हैं, पर जैसे मैं बोलता हूँ केंटवा द बिटवा, वैसे ही मुख्तार भी काफियों की जान हैं. तो चीप ऑप्शन में विद अमेजिंग ऑलराउंड स्टैट्स इज अ वेरी गुड ऑप्शन, सॉलिड एंड ऑल्सो डिसेंट वैल्यूड एज वेल.
समन हु वॉज यूज एज अ सुपर सब एंड मोस्टली रेड्स में दिखा जाता है. इनका नाम मैं प्रोनाउंस करने की कोशिश नहीं करूंगा, आई माइट जस्ट बुचर द नेम कम्प्लीटली, बट सिनी भाई बहुत ही ज़्यादा ओपी है गेम में. रिएक्शन वियक्शन थोड़ा अजीब सा है, लेकिन भाई अगर आप अडामा टोरे पहले खिला चुके हैं विंग पे सिर्फ भगा के, अगर आपको डबल एक्स करना है, मेटा मूव करना है, मेटा स्किल करनी है कि भैया एलीट प्लेयर की एलीट निशानी करनी है, तो भैया सस्ते नशे सिनी बहुत ओपी है. तो डेफिनेटली इनको भी ट्राई करें. 5'8" के हैं, 4 स्टार, 4 स्टार हैं, और भैया ये जब भागते हैं ना तो अच्छे अच्छे डिफेंडर्स पकड़ नहीं पाते. सिमिलर टू हिम इज दिस गाय, ही वॉज ऑब्जेक्टिव, हुज गॉट अ +3 अपग्रेड, एंड सिमोन इज डेफिनेटली वर्थ द ग्राइंड दैट टाइम. मैंने किया नहीं था, पर बस जब भी ये आता है तो भैया बिकॉज इसके स्टैट्स इतने वेल राउंडेड हैं, राइट प्लेसेस पे सिमिलर टू सिनी भाई ये भी भागते हैं सिमोन, एंड विंग पे भाग के डबल एक्स करके जब डिफेंडर्स थक जाते हैं तो ये टाइप के सुपर सब काफ़ी कमाल करते हैं. फिर बात करते हैं एक और फ्री प्लेयर की जो आपने किया नहीं, तो भाई देख लीजिए स्टार्टर में. मेरे को लगता है स्टार्टिंग में अगर आप लाते हैं तो इतने इम्पैक्टफुल रहते नहीं, पर जैसे ही एक बार 65 मिनट्स हो जाएं तो एज अ सुपर सब अंशु फाटी डिफेंस लाइन को स्ट्रेच करते हुए दिमाग खराब करते हैं, एंड डेफिनेटली विद द फिनिशिंग ऑफ 99, पेस 99, एजिलिटी 99, एंड दिस गाय इज अ पेस फिनोम, बिल्कुल भागते हैं एंड रैपिड, बहुत रैपिड फील भी होता है, काफ़ी बढ़िया, काफ़ी टाइम क्लचअप करते हैं लोगों के लिए. एंड जो कार्ड मैंने किया है हु इज क्वाइट वर्सेटाइल, अंडर 100K आ रहे थे, एंड डेफिनेटली इफ डन हिम प्लीज यूज हिम एज अ सुपर सब स्टार्टर, ही विल डू द जॉब. एज यू कैन सी ये पेरिसिच की तरह थोड़ा मोल्डेड है, इनके जो 5 स्टार स्किल मूव है उनके 4 स्टार वीक फुट, 5 स्टार वीक, 4 स्टार वीक फुट है इनका गौरी का, एंड पेरिसिच का हालांकि अपोजिट था, 5 स्टार स्किल मूव नहीं थे, 4 स्टार वीक फुट था, 5 स्टार स्किल मूव था, सॉरी वाइस वर्सा, 5 स्टार वीक फुट था. पर डेफिनेटली गौरी एज एन SBC एंड ऑल्सो एज अ सेंट्रल प्लेयर, वाइड प्लेयर, ही इज क्वाइट गुड, ही इज गॉट ऑल द ट्रेड्स, जस्ट पुट हॉक ऑन हिम एंड मैक्स आउट हो जाती है शूटिंग, और पिच पे भी काफ़ी बढ़िया है, हेडिंग वेडिंग इनकी अच्छी है, एंड डेफिनेटली विद द टू मेजर ट्रेड्स जो आप एक अटैकर्स में देखना चाहेंगे वो है फिनेस एंड आउटसाइड द फुट, और दोनों ही है भाई के पास, और फ्रेंच होने के साथ डेफिनेटली एक काफ़ी सॉलिड ऑप्शन. अब बात करते हैं सस्ते बेकहम की. अगर आप अभी भी सिटी के लाइमलाइट वाले प्लेयर या सिटी वाली टीम बनाना चाहते हैं तो भैया सस्ते नशे विद 5 स्टार वीक फुट, 4 स्टार स्किल मूव, इनकी प्राइस जस्टिफाई नहीं करती, थोड़ी कम जरूरत से ज़्यादा है, पर सेंट्रली अच्छा खेलते हैं, वाइड भी ठीक है, पर जो गेम का जो टाइम है वो उनसे आगे निकल चुका है. पर तब भी इनको रिकमेंड कर सकता हूँ मैं, अगर आप अभी फीफा स्टार्ट कर रहे हैं या आपके एग्जाम्स के बाद वापस आए हैं, चीप ऑप्शन ढूंढ रहे हैं, क्योंकि सबके लिए कुछ ना कुछ होना चाहिए इस वीडियो में से, तो भैया सस्ते बेकहम अभी भी परफॉर्मेंस देंगे, पर इनसे बेटर मेरे हिसाब से विल्फ्रिड ज़ाहा हैं. अब बात करते हैं, एक ही आइकन है जो ही सब पे भारी, उनका नाम है रोनाल्डिनियो. रोनाल्डिनियो मेरे फेवरेट प्लेयर, चोटी वाले बाबा, ये रुकते नहीं, ये बिना ड्रिबलिंग के सीधे निकल जाए वो भी ट्रिक लगती है. आप इनकी हंसी देख के गेम पे जब ये गोल मारते हैं तो आपकी हंसी तो छूटती है और दूसरों की हंसी गायब होती है, ऐसे ये प्लेयर हैं हाई लेवल क्रिकेट के साथ. Ronaldinho, R10, one of the best players to ever play the game, and definitely in this FIFA, he's the most fun card to play with. अगर आप R9 अफोर्ड नहीं कर सकते, जो ऐसा कार्ड आप लेना चाहेंगे नेक्स्ट वो R10 होगा. रोनाल्डिनियो लॉन्ग शॉट टेकर, प्ले मेकर, आउटसाइड द फुट, टेक्निकल ड्रिबलर. प्रोफाइल तो भैया क्या प्रोफाइल थी, वर्ल्ड कप का वो गोल जब इन्होंने इंग्लैंड के साथ वो फ्री किक मारी थी, तुक्का बोलिए जो भी बोलिए, पर भैया उसके बाद से रोनाल्डिनियो ने पीछे नहीं देखा, बार्सिलोना के लिए क्या क्या करके दिखाया, करिश्मा करके दिखाया, उसके बाद मिलान में भी जादू दिखाया. ऑल्दो ही वॉज मोर फेमस फॉर हिज ट्रिक एंड प्रोविस ऑन फील्ड, ऑफ फील्ड भी पार्टी एनिमल थे, पर फीफा में इनका ये कार्ड जस्टिफाई करता है. मेरे हिसाब से 97 भी हो सकता था, पर रोनाल्डिनियो इज स्पेशल स्पेशल कार्ड. सो गाइज दीज वर द प्लेयर्स, एंड नाउ इट इज टाइम कि मैं अपनी बेस्ट 3 मतलब टॉप 3 रिकमेंड करूँ. जो टॉप 3 मैं रिकमेंड करूँगा, ऑब्वियसली आई विल स्टार्ट ऑफ विद द बेस्ट एंड द फेवरेट प्लेयर ऑफ ऑल, इट इज रोनाल्डिनियो, हु विल कम राइट एट द टॉप. और ये सरप्राइजिंग भी नहीं होगा काफ़ियों के लिए, पर रोनाल्डिनियो सबसे बढ़िया. सेकेंड नंबर पे मैं लेके आऊँगा
विनिशियस जूनियर. विनिशियस जूनियर इज एट सेकंड नंबर एंड डेफिनेटली आफ्टर रोनाल्डिन्हो ही इज टू रैपिड. इनकी जो स्किल मूव है विनिशियस जूनियर की वो सबसे तेज एग्जीक्यूट करते हैं, बहुत तेज और स्पेशली काफ़ी काफ़ी ओपी है एंड प्राइस भी जस्टिफाई करता है इनकी इस लेवल का. तो स्पेशली विनिशियस जूनियर काफ़ी बढ़िया. अब लियो अच्छे हैं, माने अच्छे हैं, बहुत टफ कॉम्पिटिशन दोनों में, पर ये कॉम्पिटिशन थोड़ा नीचे रह गया. ये कॉम्पिटिशन में नेमार जूनियर तीसरे नंबर पे आए हैं. देर इज अ स्लाइट डिफरेंस बिटवीन द टू, नेमार एंड विनी जूनियर. द ओनली थिंग इज विच गिव्स विनिशियस जूनियर थोड़ी एडवांटेज देता है मेरे लिए, वो इनकी जो शूटिंग है वो थोड़ी ज़्यादा कंसिस्टेंट है. वो होना नहीं चाहिए, पर नेमार जूनियर से ज़्यादा कंसिस्टेंट शूटिंग विनी जूनियर की है फॉर सम ऑड रीज़न. आई विल जस्ट शोकेस दैट इन अ मोमेंट. देखिए आप इनकी जो शूटिंग है 91, 87, 88, तो भैया थोड़ी शॉर्ट पावर भी कम दी, सब कुछ थोड़ा कम दिया. ऑल्दो केमिस्ट्री स्टाइल हॉक लगाएंगे तो सब कुछ काम कर जाता है, एनिमेशन भी स्पेशल है, पर नेमार को थोड़ा और बूस्ट देना चाहिए था पर वो नहीं दिया. कोई प्रॉब्लम नहीं, फिर भी नेमार फाइव स्टार अमेजिंग कार्ड. पर विनिशियस जूनियर के स्टैट्स देखिए, शॉर्ट पावर भी गजब की है, सब कुछ गजब का है, पेस बैलेंस वगैरह सब एक नंबर. एंड बिकॉज मैंने खिलाया भी है तो थोड़ी पर्सनल प्रेफरेंस भी आ जाती है जब आप खिलाते हैं. नेमार को भी मैंने 93 वाला खिलाया है तो नेमार भी काफ़ी ज़बरदस्त हैं. पर इस साल विनिशियस जूनियर का साल है, जैसे चैंपियंस लीग विनर बनने के बाद रियल मैड्रिड पूरी छा गई, वैसे विनिशियस जूनियर इस साल छा गए. जो हैजार्ड से उम्मीद थी उन्हीं ने किया. तो भाई लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिएगा, और अगर आपको ये पूरी कैटेगरी पसंद आ रही है तो अपनी भी कैटेगरी लिख दीजिए. हैव आई मिस्ड आउट एनीवन, लाइक डेविड जिनोला. अगर पहले 3 महीने में होते तो डेविड जिनोला सबसे ऊपर होते रोनाल्डिन्हो के साथ. सो अलग टाइम की अलग लिस्ट है, ये टीम ऑफ द सीजन का टाइम है और सबसे बड़ा मेल आप ख़त्म हो चुका है. सो ये मेरी लिस्ट है लेफ्ट साइड अटैकर्स की. बहुत ऑप्शंस थे पर मैंने ये चूज़ किए और टॉप 3 हैं रोनाल्डिन्हो फॉलोड बाय विनिशियस जूनियर एंड नेमार जूनियर, 2 जूनियर हु आर वेरी सीनियर इन दिस गेम. लाइक एंड सब्सक्राइब, वन एंड ओनली. साइनिंग ऑफ फॉर नाउ.